गुज़श्ता 4 साल में पाकिस्तान में गुर्बत की शरह में 7% का इजाफा। आलमी बैंक ने पाकिस्तान में गुर्बत से मुतालिक रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट में मजीद क्या है, शोएब निज़ामी से जानते हैं। अपडेट कीजिए शोएब। जी, रिपोर्ट में ये कहा गया है कि गुज़श्ता 4 साल में पाकिस्तान में पॉवर्टी की शरह जो है वो तकरीबन 7% इसमें इजाफा हुआ है। 2021-22 में ये 18.3% थी, जो अब 2024-25 में 25.3% तक पहुँच चुकी है। ताहम इसकी जो वजूहात हैं उसमें कोविड की वजह भी थी, 2022 की सैलाब की वजह भी थी। इसके साथ साथ जो है वो 2023-24 के अंदर जो है ये शरह जो है वो 24.8% थी।